الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الحمد لله رمضان المبارك کا مہینہ اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، اس میں ہم نے روزے رکھے. اب جیسے ہی چاند نظر آئے گا، جیسے تراویح ختم، ایسے روزے ہی ختم. لیکن یہ ہماری غلط فہمی ہے، رمضان گزرتے ہی تراویح تو ختم ہو جاتی ہے، روزے ختم نہیں ہوتے. اتنا فرق پڑتا ہے کہ روزوں کی فرضیت ختم ہو جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے علاوہ بھی سال بھر میں کچھ ایام، کچھ دن ایسے ہیں جن میں روزہ رکھنے کی ترغیب دی ہے، اگرچہ وہ فرض نہیں ہے. نہ رکھیں تو کوئی آدمی، کوئی شخص رمضان کے علاوہ پورے سال ایک روزہ بھی نہیں رکھتا تو گناہ نہیں ہے، حرام ناجائز نہیں ہے. لیکن روزے کا ثواب بہت ہے. جیسے نفلی نماز میں کچھ نمازیں ہیں جن کی کا بہت ثواب ہے، ایسے ہی نفلی روزوں کا بھی ثواب ہے. حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کے بعد سب سے افضل ترین روزہ محرم کے مہینے کا روزہ ہے، یعنی 9 اور 10 محرم یا 10 اور 11 محرم. تو ہمیں اہتمام کرنا چاہیے کہ 10 محرم کا اور 9 محرم کا ہم روزہ رکھیں. اور رمضان کے فوراً بعد جو روزے آتے ہیں وہ شوال کے 6 روزے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال کان کصیام الدہر. جس نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال میں 6 روزے رکھے تو یہ ایسے ہے جیسے پورے سال اس نے روزے رکھے. تو رمضان ختم ہونے کے بعد اگر ہمت ہو تو شوال میں بھی 6 روزے رکھنے چاہیے، صحیح ہے، مسلم کی حدیث ہے. البتہ بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ 6 روزے لگاتار نہیں رکھیں بلکہ تقسیم کر کے رکھیں، تو دونوں طرح سے اختیار ہے. پورے شوال میں آپ کسی بھی دن 6 روزے رکھ سکتے ہیں، یعنی ضروری نہیں ہے کہ لگاتار 6 روزے کریں، بلکہ ایک ہفتے میں 2 روزے رکھ لیے، پھر اگلے ہفتے میں 1 رکھ لیا، اس طرح کر کے تقسیم کر کے بھی شوال کا مہینہ گزرنے سے پہلے پہلے 6 روزے رکھنے کی بہت فضیلت ہے. اس کے علاوہ پیر اور جمعرات کو خصوصیت کے ساتھ روزہ رکھنا، اس کی حدیث میں ترغیب وارد ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیر اور جمعرات کے دن اعمال اللہ کے ہاں پیش ہوتے ہیں. فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. میں چاہتا ہوں کہ میرا عمل جب اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں روزے سے ہوں. اور اس دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بھی اس دن میں روزہ رکھا ہے. اس میں بہت ساری حکمتیں تھیں، جیسے آپ ربیع الاول پہ جو میرا بیان ہے اس میں میں نے یہ وضاحت کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کے دن روزہ رکھ کر یہ بتا دیا کہ میری ولادت کے دن کو عید کا دن نہیں قرار دیا جا سکتا، کیونکہ روزہ اور عید جمع نہیں ہوتے. تو یہ حکمت بھی ممکن ہے اس میں ہو. لیکن بہرحال چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر اور جمعرات کے روزے کا اہتمام فرمایا ہے، اس لیے ہمارے لیے بھی سنت ہے کہ پیر اور جمعرات کا روزہ رکھیں. اس کی فضیلت دوسرے دنوں کی نسبت زیادہ ہے. اس کے علاوہ مہینے میں 3 روزے ایام 20 کے، یعنی جب چاند خوب روشن ہوتا ہے، 13، 14 اور 15 تاریخ کا چاند، 13ویں کا چاند جب ہو اور اگلے دن 13ویں تاریخ ہو، تو 13ویں تاریخ، 14ویں تاریخ اور 15ویں تاریخ، کسی بھی مہینے اسلامی مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو 3 روزے جس نے رکھے، حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صوم 3 ایام من کل شہر صوم الدہر کلہ، متفق علیہ. کہ جس شخص نے ہر مہینے 3 روزے رکھے اسے پورے سال کے روزوں کا ثواب ملے گا. علماء نے اس میں حکمت یہ بیان کی ہے، یعنی اس کی وجہ یہ بیان کی ہے کہ ایک نیکی اللہ کے ہاں 10 نیکیوں کے برابر، تو ایک روزہ اللہ کے دربار میں 10 روزوں کے برابر، 3 روزے 30 روزوں کے برابر. تو جب ہر مہینے میں 3 روزے ہوں گے تو اس کا مطلب اللہ کے ہاں یہ لکھا جائے گا گویا اس نے پورا مہینہ روزہ رکھا ہے. تو ظاہر ہے جب ہر مہینے 3 روزے تو پورے سال روزوں کے برابر اس کو ثواب دیا جائے گا. یہ حدیث میں فضیلت ہے. اور اگر کسی سے یہ نہیں ہوتا مخصوص ایام، جیسے پیر اور جمعرات کو رکھنا کسی کے لیے مشکل ہے، کوئی مثال کے طور پر کسی کو اس دن مصروفیت زیادہ ہوتی ہے، یا چھٹی اتوار کو ہوتی ہے تو اتوار کو آسانی ہے، تو کسی بھی دن رکھ لیں. کوئی لازمی نہیں ہے کہ پیر اور جمعرات ہی کی پابندی ہو یا مہینے کے 3 دنوں ہی کی پابندی ہو. مقصد یہ ہے کہ ہمارے اعمال میں جیسے فرض نماز کے ساتھ نوافل بھی ہمارے اعمال میں ہوتی ہیں، تو پھر فرض کی کمی کس سے ہوگی؟ نوافل سے پوری ہوگی قیامت کے دن. تو ایسے ہی فرض
रोजा जो है उसके साथ साथ इंसान को अपने आमाल में, जैसे आजकल कहते हैं ना, स्पेयर में नफली रोजे भी रखने चाहिए। जब आप लंबे सफर पे जाते हैं तो गाड़ी में जितने टायर होते हैं साथ में एक स्पेयर में टायर रखा जाता है, भाई कुछ भी हो सकता है, ये टायर जाया हो सकता है, तो रास्ते में कोई स्पेयर टायर तो हो रखने के लिए। स्पेयर पार्ट्स, जरूरी जरूरी स्पेयर पार्ट्स रखे जाते हैं लंबे सफर में। तो आखिरत का जो इतना लंबा सफर है, इसके लिए भी जो आखिरत की हमेशा की जिंदगी है, उसमें सिर्फ फराइज पर इक्तिफा नहीं करना चाहिए, फर्ज रोजों के साथ हमारे आमाल में पूरे साल में कुछ नफली रोजे भी होने चाहिए। तो आप बेहतर तो वह है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अय्याम बताए उनमें रखें, वरना जिन अय्याम में आपको सहूलत हो। बाज दफा ऐसा होता है कि आपको गर्मियों में रखे ही नहीं जाते, आप कहते हैं हम सर्दियों में रखेंगे, तो आप सर्दी में रख लें, सर्दी में थोड़े ज्यादा रख लें ताकि गर्मी की भी तलाफी हो जाए, गर्मी में जो रोजे नहीं रखे। तो किसी भी तरह से हो, बेहतर तो ये कि जो अय्याम बताए वो है, नहीं तो आपको जैसे मुमकिन हो, जैसे आसानी हो, रोजे हम सबको कुछ ना कुछ रखने चाहिए ताकि हमारे आमाल में नफली रोजे भी मौजूद रहे। अल्लाह ताला को रोजे की इबादत बहुत ही पसंद है। कितने सहाबे हैं जिनके असलाफ, और कितने असलाफ हैं जिनके वाकयात हैं कि मौत के वक्त वो रोते थे। गालिबन हजरत जाबिर रजी अल्लाह अनु का वाकया है, ये हजरत मुआज़ इब्ने जबल, इन दोनों में से एक सहाबी हैं, मुझे पूरी तरह नाम याद नहीं। उनके जब मौत का वक्त आया तो वो रो रहे थे, तो किसी ने पूछा आप रोते क्यों हैं, क्या मौत से डर गए? फरमाया नहीं, मैं जो अल्लाह के लिए भूखा प्यासा रहता था रोजा रख के गर्मी में, और शदीद प्यास लगती थी और शदीद भूख, तो अल्लाह को राजी करने के लिए जो ये तकलीफ उठाता था, इस तकलीफ की लज्जत से महरूम हो रहा हूं, अब रोजों का दरवाजा बंद हो रहा है मेरे लिए। तो असलाफ जो थे उनको अल्लाह के लिए भूखा और प्यासा रहने में मजा आता था। तो जब कोई शख्स रोजा रख के भूखा और प्यासा रहता है और उसको तकलीफ होती है, तड़पता है उसका दिल पानी के लिए, रोटी के लिए, खाने के लिए, लेकिन वो नहीं खाता क्योंकि अल्लाह नाराज हो जाएगा, तो अल्लाह को अपने बंदे की ये अदा बहुत पसंद आती है। तो हमने तो अल्लाह ही को राजी करना है, मुसीबत हम लोगों के साथ ये है कि हम खा के अल्लाह को राजी करना चाहते हैं। आज आप देख लें जितनी भी इबादतें खाने से, जो खाने पीने से मुताल्लिक है ना, वो तो जिंदा हो रही हैं, अकीका करते हैं बच्चों का, ठीक है सुन्नत है वो भी, लेकिन चूंकि खाने का ताल्लुक है उससे, लिहाजा सारे अकीका करते हैं, कोई भी नागा नहीं करता अकीके में। और मुर्दों के बाद जो मैयत के बाद जो 30-40 में जो फजूल रसूमात हो रही है वो भी पाबंदी से हो रही है। खा खा के मोटे मोटे होते चले जा रहे हैं और समझ रहे हैं कि इससे अल्लाह राजी हो जाएगा। एक साहब मेरे पास आए, कहने लगे कि मैं जो खाना खाता हूँ उसमें अपने वालिद साहब के एहसाले सवाब की नीयत कर सकता हूँ क्या, यानी खाना खाऊं तो जो सवाब मिला है वो वालिद साहब को भी पहुंच जाए। मैंने कहा अल्लाह के बंदो, खाना खाने से सवाब नहीं मिलता, पेट भरता है, खून बनता है, तवानाई आती है, सवाब तो भूखा रहने से मिलता है, रोजा रखने से मिलता है। तो रोजा रख के सवाब पहुंचाए वालदेन को कि अल्लाह मैं रोजा इसलिए रख रहा हूं ताकि तू मेरे रोजे के अमल की लाज रख के मेरे वालिद साहब की मगफिरत कर दे, मेरे दादा की मगफिरत कर दे। तो भूखा रहना इबादत है, खाना जरूरत है हमारी। इससे दो फायदे और होंगे, एक तो मैंने अर्ज किया ना कि आखिरत का तो फायदा है। बहरहाल हदीस में आता है कि अल्लाह ने जन्नत का एक दरवाजा सिर्फ रोजेदारों के लिए रखा है, उसका नाम है रैयान। रैयान कहते हैं सैराब करने वाला, क्योंकि रोजेदार दुनिया में सैराब नहीं हुआ, भूख और प्यास बर्दाश्त की है। तो अल्लाह ने एक जन्नत में दरवाजा का नाम ही रैयान, कि यहां जो आएगा सैराब होगा, यानी उसको आम जन्नतियों से भी ज्यादा लज्जत की चीजें दी जाएंगी जिससे उसकी तबीयत सैराब हो जाएगी, खुश हो जाएगी। तो रोजे में जहां आखिरत का फायदा है, दुनिया के दो फायदे रोजे में इंसान को हासिल होती हैं। एक फायदा कुव्वत बर्दाश्त, जब भूखा प्यासा रहता है ना इंसान तो बर्दाश्त की कुव्वत पैदा होती है। बर्दाश्त की कुव्वत जब होगी तो बहुत सारे काम हमारे दुनिया के ऐसे हैं जो बर्दाश्त की कुव्वत ना होने की वजह से हम उनका बेड़ा गर्क कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। तो जैसे जैसे इंसान में कुव्वत बर्दाश्त पैदा होती है तो दुनिया के कामों में भी होगी, हर चीज को टाइम देगा, इस्तेकामत के साथ बर्दाश्त करना सीखेगा, घर में बीवी की बर्दाश्त करेगा, बच्चों की बर्दाश्त करेगा, बच्चे बाप की बर्दाश्त करेंगे, माँ की बर्दाश्त करेंगे, नतीजा क्या निकलता है, घर का माहौल भी अच्छा होता है। अब हमारी चूंकि हर ख्वाहिश पूरी हो जाती है तो हमें तकलीफ उठाने का कि ताकत ही खत्म हो गई है, जरा सी टेंशन बर्दाश्त नहीं करते। तो भूख और प्यास की मुसीबत बर्दाश्त करेंगे तो बाकी चीजों का बर्दाश्त करना आसान हो जाएगा। ये जो डिप्रेशन का मरज है ना आजकल ज्यादातर, ये सिर्फ इसलिए पैदा हो रहा है कि हमारी हर ख्वाहिश पूरी होती है, फिर कोई ख्वाहिश चूंकि पूरी नहीं होती तो हम घबरा जाते हैं। किसी ने बताया स्वीडन में सबसे ज्यादा खुदकुशी का रेशो है, हालांकि स्वीडन टेंशन फ्री मुल्क है। और तजिया निगारों का कहना है कि स्वीडन में खुदकुशी का रेशो इसी वजह से ज्यादा है कि उसमें टेंशन बिल्कुल नहीं है,
रोजगार भी है और अमन और सुकून भी है, सब कुछ है। तो अब वो इतनी तरक्की कर ली उन्होंने कि अब वो जरा सी टेंशन बर्दाश्त नहीं करते। कोई जरा सी कुदरती आफत आई या कोई मसला खराब हो गया तो खुदकुशी कर लेते हैं, बर्दाश्त नहीं होती। हम लोग चूंकि लोड शेडिंग के मारे हुए लोग हैं और बिजली भी नहीं है, गैस भी नहीं है, तो हम लोग बहुत सी चीजें बर्दाश्त कर लेते हैं। तो भूख और प्यास को जिसने बर्दाश्त करना सीख लिया, अल्लाह उसमें कुव्वतें, ऐसी दिफा की कुव्वत पैदा कर देते हैं, बर्दाश्त की कुव्वत पैदा कर देते हैं। दूसरा फायदा जिस्मानी कि इंसान की सेहत बहुत अच्छी रहती है। आप किसी डॉक्टर हकीम से पूछें, जो रोजे रखने वाले लोग हैं उनके जिस्म में चर्बी नहीं पैदा होती, उनको डॉक्टर कोई परहेज भी नहीं बताते, क्योंकि उनका जिस्म इतना भूखा रहता है ना कि वो फिर जो भी खाएंगे आराम से हजम हो जाएगा। हल्का फुल्का रहता है इंसान का दिमाग, इंसान की आंखें, इंसान के कान, ये सारी के सारी कुव्वतें पूरी की पूरी सलामत रहती हैं, सही तरह से काम करती हैं, दिमाग सही काम करता है, तो जिस्म में इजाफी चर्बी बनती ही नहीं है। ये जिस्मानी फायदा, इसी वजह से रोजा रखने वालों की उम्रें लंबी होती हैं, तो ये जिस्मानी फायदा भी है। इसलिए हिम्मत करें, अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, आप हजरात को भी तौफीक दे कि हम रमजान गुजरने के बाद भी नफली रोजों का मामूल बनाए। घर में ऐसा होना चाहिए कि पीर के दिन, जैसे ये जो महीने में 3 दिन है, सब घर वालों का रोजा है, तो कितना अच्छा लगेगा। सब सहरी करेंगे, सब इफ्तारी करेंगे, भाई हम, क्योंकि चांद की तारीख है, हम सब घर वाले रोजा रखते हैं। अगर घर का ऐसा माहौल बन जाए तो वही रमजान का मजा आना शुरू हो जाएगा। अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए।